आज के टाइम पे ना ग्राफिक्स कार्ड का प्राइस बहुत ज्यादा हाई हो चुका है, तो इसके चलते लोग अभी ना फ्यूचर प्रूफ पीसी बिल्ड की तरफ ज्यादा इंटरेस्टेड है, ताकि फ्यूचर में एक अच्छे खासा ग्राफिक्स कार्ड लगा के अपने पीसी बिल्ड को कंप्लीट किया जाए। अब ऐसे में आप मानो या ना मानो, लोग यहाँ पे लिटरली दो हिस्से में बट चुका है, एक है AMD, एक है इंटेल। तो अगर मैं यहाँ पे किसी भी प्लेटफॉर्म पे बिल्ड बना के आपको दूं तो यहाँ पे मतलब गाली तो पड़ना ही है। इस वीडियो के अंदर ना दो पीसी बिल्ड इंक्लूड किया है, एक AMD प्लेटफॉर्म के ऊपर, एक इंटेल प्लेटफॉर्म के ऊपर। 40,000 के अंदर एक फ्यूचर प्रूफ पीसी बिल्ड बनाने वाले हैं, जिसको आप अभी के टाइम पे मॉडरेट गेमिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, और फ्यूचर पे भाई ताबड़तोड़ गेमिंग होगा जब आप इसके अंदर एक अच्छे खासे ग्राफिक्स कार्ड को पेयर कर दोगे। और मैं आपको बता दूं, इसके अंदर APU नहीं यूज हुआ है, इसके अंदर एक ग्राफिक्स कार्ड का भी यूज हुआ है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को आप आगे देखते रहो, लेकिन उसके पहले इस वीडियो को आप एक लाइक कर देना। हमेशा की तरह हम लोग का जो लाइक है इसको कंप्लीट करवा देना। और अगर आप किसी तरीके की गेमिंग एंड पीसी रिलेटेड वीडियो देखने में मजा आता है तो चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन टू ऑल नोटिफिकेशन। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तिमिर, आप देख रहे हो लूपहोल टेक यानी टेक की अंदर की बात। बट बिफोर दैट, अगर आपको अपने लिए एक बेहतरीन पीसी बिल्ड करना है तो इस वेबसाइट को डेफिनेटली आप एक बार विजिट कीजिए, जो है techpc7.in। यहाँ पे आप अपने हिसाब से कस्टम पीसी बिल्ड करवा सकते हो, या फिर इनका कुछ बेहतरीन प्री बिल्ड पीसी में से भी चूज करके परचेस कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आपको किसी भी तरीके का सिंगल पीसी पार्ट्स या फिर पेरिफेरल्स बाय करना है तो भी आप यहाँ पे परचेस कर सकते हो। सभी तरीके का कंपोनेंट्स के ऊपर आपको काफी सारे वेरायटी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और सबसे बेस्ट पार्ट, इस वेबसाइट पे आपको कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है हर एक सिंगल ऑर्डर के ऊपर। ऑल ओवर इंडिया के अंदर ये लोग शिपिंग करवाते हैं। डेफिनेटली इस वेबसाइट को आप एक बार चेकआउट जरूर करना, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। सबसे पहले तो हम लोग प्रोसेसर के बारे में बात कर लेते हैं। AMD प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको जो प्रोसेसर यहाँ पे यूज करना है फ्यूचर प्रूफ पीसी बिल्ड बनाने के लिए, वो है 5600X राइजन की तरफ से आता है। 5000 सीरीज का प्रोसेसर है, बहुत बढ़िया। ये गेमिंग, एडिटिंग एंड स्ट्रीमिंग का एक्सपीरियंस आपको करवा के देगा। इस प्रोसेसर के अंदर आपको 6 कोर 12 थ्रेड देखने को मिल जाता है, 3.7 गीगाहर्ट्ज का एंड 4.6 गीगाहर्ट्ज का यहाँ पे बेस एंड बूस्ट क्लॉक स्पीड देखने को मिल जाता है। DDR4 का 3200 रैम को भी सपोर्ट कर लेता है। PCI Gen 4 का सपोर्ट इसके अंदर मिलेगा, अल्ट्रा फास्ट NVMe SSD। तो काफी बढ़िया ये वाला प्रोसेसर है आज के टाइम पे अगर आपको एक फ्यूचर प्रूफ पीसी बिल्ड बनाना है AMD प्लेटफॉर्म के ऊपर। अब ऐसे में हम लोग बात कर लेते हैं इंटेल प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको कौन सा प्रोसेसर यहाँ पे यूज करना है। तो देखो यहाँ पे इंटेल के लिए ना मैं आपको एक अच्छे वाला प्रोसेसर आपको रेकमेंड कर रहा हूं, जिसको आप डेफिनेटली इंक्लूड करना अगर आप इंटेल के ऊपर ही बना रहे हो बिल्ड। इंटेल की तरफ से i5-11400F। अब अगर आपको बिल्ड करना है इंटेल के ऊपर तो आप इसी वाले प्रोसेसर का यूज करना, क्योंकि i5-10400F से ये वाला प्रोसेसर ना आपको 10 से 15 FPS ज्यादा देगा हर एक गेम के ऊपर। इसके अंदर भी आपको 6 कोर 12 थ्रेड का सपोर्ट मिल जाता है, 2.6 गीगाहर्ट्ज का बेस एंड 4.4 गीगाहर्ट्ज का बूस्ट क्लॉक स्पीड। DDR4 का 3200 मेगाहर्ट्ज को भी सपोर्ट करता है ये वाला प्रोसेसर। और इसके अंदर भी ना आपको PCI Gen 4 का सपोर्ट मिलता है, अल्ट्रा फास्ट NVMe SSD। अभी अगर बात करें इस दोनों प्रोसेसर की प्राइसिंग की, तो Ryzen का 5600X का प्राइस आपको 23,600 के आसपास देखने को मिल जाता है क्लैडियन कंप्यूटर के अंदर। और ऐसे में अगर बात करें i5-11400F की, तो यहाँ पे आपको 16,900 के आसपास देखने को मिल जाता है क्लैडियन कंप्यूटर के अंदर ही। तो आप अपने बिल्ड के लिए इन दोनों प्रोसेसर में से कोई भी एक प्रोसेसर को चूज कर सकते हो। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं मदरबोर्ड के बारे में। अब AMD प्लेटफॉर्म के ऊपर जो मदरबोर्ड मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं इस बिल्ड के लिए, वो है Asus की तरफ से प्राइम A520MA। अब ये वाला मदरबोर्ड काफी बजट के अंदर आपको अच्छे खासे फीचर एंड चीजें ऑफर करता है। जैसे कि इसके अंदर आपको आउट ऑफ द बॉक्स 5000 सीरीज का सपोर्ट मिल जाता है, जो आपको वेबसाइट के अंदर क्लियरली मेंशन दिखा हुआ रहेगा। और यहाँ पे आपको ना 4 रैम स्लॉट देखने को मिलता है, और रैम को आप मैक्सिमम 48 मेगाहर्ट्ज तक ओवर क्लॉक भी कर सकते हो। डेफिनेटली इसके अंदर आपको डेडिकेटेड NVMe स्लॉट भी मिल जाता है। एंट्री लेवल कैटेगरी के अंदर ये वाला मदरबोर्ड वन ऑफ द बेस्ट मदरबोर्ड है, और 6 फेज का आपको यहाँ पे VRAM सेक्शन में मिलता है। तो डिसेंट सा मदरबोर्ड है अंडर बजट, तो इसको आप डेफिनेटली इंक्लूड कर सकते हो इस बिल्ड के लिए अगर आप AMD प्लेटफॉर्म के ऊपर बिल्ड बना रहे हो। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इंटेल प्लेटफॉर्म के ऊपर अगर आप बिल्ड बनाना चाहते हो तो आपको कौन सा मदरबोर्ड लेना पड़ेगा। ठीक है, मैं कौन सा सजेस्ट कर रहा हूं, तो आपको इंटेल के ऊपर मदरबोर्ड MSI की तरफ से H510MA Pro इस वाले मदरबोर्ड का इस्तेमाल करना है। अब ये वाला मदरबोर्ड भी आपको बहुत अच्छा चीजें ऑफर करता है अंडर दिस बजट। इसके अंदर आपको इंटेल का 10 जनरेशन एंड 11 जनरेशन दोनों का ही सपोर्ट मिल जाता है आउट ऑफ द बॉक्स। तो आपका 11 जनरेशन का जो प्रोसेसर है i5-11400F इसके अंदर आराम से लग जाएगा। लेकिन इसके अंदर आपको 2 रैम स्लॉट मिलता है, 3200 मेगाहर्ट्ज का रैम सपोर्ट करता है, डेडिकेटेड NVMe स्लॉट भी मिल जाएगा इसके अंदर। अब ये वाला मदरबोर्ड भी बजट कैटेगरी के अंदर काफी अच्छा आपको VRAM ऑफर करता है, जो डेफिनेटली इस बिल्ड के लिए मोर देन सफिशिएंट रहेगा। तो आप इस मदरबोर्ड को इंक्लूड कर सकते हो इस बिल्ड
बिल्ड के अंदर। अब यहाँ पे बात करें इस दोनों मदरबोर्ड का प्राइसिंग क्या रहेगा आपको मार्केट के अंदर। Asus Prime A520 का प्राइसिंग आपको 5800 के अंदर देखने को मिल जाएगा क्लैरियन कंप्यूटर के अंदर, और MSI का H510M का प्राइस आपको AMD कंप्यूटर के अंदर 6000 रुपए का देखने को मिल जाएगा। तो आप जिसके अंदर भी बिल्ड बनाना चाहते हो AMD या फिर इंटेल, दोनों में से आप किसी एक को डेफिनेटली परचेस कर सकते हो। नेक्स्ट अभी बात कर लेते हैं रैम के बारे में। रैम के अंदर अभी आपको जो रैम यूज करना है वो आता है किंगस्टोन की तरफ से, किंगस्टोन फ्यूरी बीस्ट। ये वाला रैम काफी अच्छा बजट के अंदर आपको काफी वैल्यू दे रहा है, ठीक है। इसलिए मैं अभी के जो सभी बिल्ड है ना, उन सभी में से आपको ये वाला रैम ही रिकमेंड कर रहा हूं, ठीक है। इस बिल्ड के लिए फिलहाल आपको 8 GB का रैम का यूज करना है। इन फ्यूचर आप 16 GB यूज कर लेना, या फिर उससे ज्यादा भी आप यूज कर सकते हो। 3200 मेगाहर्ट्ज का ये वाला रैम है, हीटसिंक के साथ आता है, तो ओवरक्लॉक भी कर सकोगे इन फ्यूचर अगर आपको करना है। अब बात करें इस रैम की प्राइसिंग की, तो ये आपको प्राइम ABGB के ऊपर 2650 रुपए के आसपास देखने को मिल जाएगा। तो डेफिनेटली वैल्यू फॉर मनी है, आप यहां से इसको परचेस कर सकते हो। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं स्टोरेज के बारे में। अब देखो यहाँ पे हार्ड ड्राइव प्लस NVMe दोनों एक साथ इंक्लूड नहीं हो सकता, क्योंकि बजट बहुत ज्यादा टाइट है, ठीक है। तो अगर आपको यहाँ पे स्टोरेज ज्यादा चाहिए तो आप हार्ड ड्राइव के इस्तेमाल कर लो, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करता हूँ आप NVMe स्टोरेज के इस्तेमाल करो, ताकि आपका होल एक्सपीरियंस यहाँ पे स्मूथ रहे। और ऐसे में ही मैं आपको इस वाले बिल्ड के अंदर XPG की तरफ से गेमिंग्स S5 के इस्तेमाल करने का रिकमेंड कर रहा हूँ। ये एक 256 GB का NVMe SSD है, काफी डिसेंट से यहाँ पे आपको रीड एंड राइट स्पीड भी मिल जाए। 3D NAND टेक्नोलॉजी के साथ आता है, और इसके अंदर ना आपको 5 साल का वारंटी देखने को मिल जाता है, जो बहुत बढ़िया है। अब बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो ये आपको वेदांत कंप्यूटर के अंदर 2850 रुपए के आसपास देखने को मिल जाएगा। तो डेफिनेटली ये वैल्यू फॉर मनी है, इसको आप परचेस कर सकते हो इस बिल्ड के लिए। फाइनली यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड के बारे में बात कर लेते हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पे हमेशा की तरह ग्राफिक्स कार्ड के लिए ही वेट करते हैं, कौन सा ग्राफिक्स कार्ड यहाँ पे इस्तेमाल करने वाला है इस बिल्ड के अंदर। तो देखो काफी लोग यहाँ पे शायद से सोच रहे हैं GT का 710 का इस्तेमाल करने वाला हूँ, लेकिन नहीं, हम लोग इस्तेमाल नहीं करेंगे GT का 710। और मैं आपको एक चीज रिकमेंड करूंगा, अगर हो सके तो सेकंड हैंड ग्राफिक्स कार्ड के साथ जाओ। कौन कौन सा सेकंड हैंड ग्राफिक्स कार्ड? आप RS का 570 यूज कर सकते हो, GTX का 1063G वेरिएंट, GTX का 970 भी मिलता है, तो अभी आप यूज कर सकते हो इस बिल्ड के अंदर। अगर 10,000 बजट के अंदर आपको ये सारे ग्राफिक्स कार्ड मिल रहा है तो बहुत अच्छे तरीके से आप इसको यूज कर सकते हो। लेकिन फिलहाल मैं आपको यहाँ पे न्यू ग्राफिक्स कार्ड के बारे में ही बताऊंगा, और वो है कलरफुल की तरफ से GT 1030। जी हाँ, इसके अंदर हम लोग यूज करने वाले हैं GT 1030 का। अब इसके अंदर आपको 2 GB का टोटल वीडियो मेमोरी देखने को मिल जाता है। DDR5 का ये वाला वेरिएंट है। 384 का कूड़ा कोर, बेस क्लॉक स्पीड यहाँ पे 1228 का मिलता है, बूस्ट अप टू 1468 तक जाता है। मेमोरी स्पीड यहाँ पे आपको 3000 का देखने को मिल जाता है। और आउटपुट की बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको HDMI प्लस VGA दोनों पोर्ट देखने को मिल जाएगा। अब इसका जो मार्केट प्राइस इसके बारे में बात करें तो ये आपको क्लैरियन कंप्यूटर के अंदर 7990 रुपए का देखने को मिल जाता है, जो बहुत अच्छा डील है। डेफिनेटली आप बाय कर सकते हो इस बिल्ड के लिए। फिलहाल इसके अंदर आप GTA टाइप का जो गेम होता है, वैलोरेंट या फिर फ्री फायर टाइप का गेम आप आराम से खेल सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। अच्छे खासे FPS निकल के देगा, 50-60 FPS आपको मिल जाएगा नॉर्मल टू लो सेटिंग के अंदर 1080p के ऊपर जो गेम होगा, ठीक है। तो इस वाले ग्राफिक्स कार्ड को आप डेफिनेटली इंक्लूड कर सकते हो इस बिल्ड के अंदर। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे पावर सप्लाई के बारे में बात करेंगे। और सबसे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा, अगर आप सोच रहे हो इन फ्यूचर आप एक बड़ा वाला ग्राफिक्स कार्ड का इस्तेमाल करोगे और आप PSU को अपग्रेड नहीं करना चाहते इन फ्यूचर, तो आप ना इसके अंदर एक बड़ा वाला 550 या फिर 650 वाटेज का पावर सप्लाई का इस्तेमाल कर लो। लेकिन फिलहाल में यहाँ पे कॉस्ट कटिंग करने के लिए, बजट बहुत कम है, कॉस्ट कटिंग करने के लिए मैं यहाँ पे एक मतलब एवरेज 80+ वाइट सर्टिफाइड एक पावर सप्लाई का इस्तेमाल करने का आपका रिकमेंड कर रहा हूँ। लेकिन आपका नीड ज्यादा है तो आप इसके अंदर एक बड़ा वाला PSU का इस्तेमाल कर सकते हो। 650 या फिर 550 वाट मोर देन सफिशिएंट रहेगा। लेकिन फिलहाल सिल्वरस्टोन की तरफ से ये वाला पावर सप्लाई का इस्तेमाल करना है। इसके अंदर आपको 80+ वाइट सर्टिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, 500 वाटेज का पावर सप्लाई और 5 ईयर का वारंटी के साथ आता है। अब देखो जो कंपनी आपको 5 ईयर का वारंटी दे रहा है 80+ वाइट सर्टिफिकेशन के अंदर, मतलब इसके अंदर अच्छे खासा यहाँ पे कॉन्फिडेंस है। तो आप इस पावर सप्लाई को डेफिनेटली इंक्लूड कर सकते हो इस बिल्ड के अंदर। बात करें इस पावर सप्लाई की प्राइसिंग की, तो ये आपको क्लैरियन कंप्यूटर के अंदर 2200 के आसपास देखने को मिल जाता है। ये वाला पावर सप्लाई बहुत अच्छा पावर सप्लाई, इसको आप डेफिनेटली इंक्लूड कर सकते हो और मोर देन सफिशिएंट है इस बिल्ड के लिए। फाइनली यहाँ पे हम लोग कैबिनेट के बारे में बात कर लेते हैं। अब कैबिनेट के अंदर ना आप बजट कैटेगरी के अंदर बना रहे हो तो कोई सा भी कैबिनेट आप इस्तेमाल कर सकते हो आपके हिसाब से। मार्केट के अंदर जाओगे ना ऑफलाइन, वहां पे आपको बहुत अच्छे कैबिनेट देखने को मिल जाएगा। लेकिन फिलहाल मैं आपको एक कैबिनेट सजेस्ट कर रहा हूँ जिसको आप इंक्लूड कर सकते हो इस बिल्ड के अंदर। एंटेक NX200 ये एक मिड टावर कैबिनेट है। इसके अंदर ATX, माइक्रो ATX, ITX मदरबोर्ड आराम से फिट हो जाता है।
RGB का फ्रंट आपको देखने को मिल जाता है। फ्रंट पे स्ट्रिप है एक RGB का जो ग्लो करता रहता है, जिसको आप चेंज भी कर सकते हो। पीछे की तरफ आपको एक नॉन RGB फैन मिल जाता है और PSU सराउंड है एंड ग्लास पैनल भी देखने को मिल जाता है साइड की तरफ। अब बात करें इस वाले कैबिनेट की मार्केट प्राइस की, तो ये आपको इम्प्रेस कंप्यूटर के अंदर 2400 रुपए के अंदर देखने को मिल जाता है। डेफिनेटली काफी वैल्यू फॉर मनी है। बाहर जाओगे तो इसका आपको 3000 भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अच्छा प्राइसिंग मिल रहा है, तो इसको आप डेफिनेटली इंक्लूड कर सकते हो इस बिल्ड के अंदर। इसके साथ ये वाला फ्यूचर प्रूफ पीसी बिल्ड 40,000 के अंदर यहाँ पे ही कंप्लीट हो जाता है। अब टोटल प्राइस यहाँ पे AMD के अंदर थोड़ा ज्यादा ही इंक्रीज हो जाता है 47,000 के आसपास, लेकिन इंटेल के अंदर अगर आप बिल्ड बनाते हो तो आपको यहाँ पे 40,000 41,000 का मैक्सिमम जाएगा। तो आप देख लो आपके हिसाब से कौन सा यहाँ पे आपको लेना चाहिए, आपका बजट के अंदर कौन सा आ रहा है। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूं 5600X के साथ अगर बिल्ड बनाते हो तो आपको बेटर परफॉर्मेंस मिलेगा, क्योंकि 5600X एक बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है कंपेयर टू 11400F, लेकिन वहां पे आपको ना वैल्यू फॉर मनी अच्छे मिल रहा है। तो आप अपने हिसाब से देख लो आप कितना खर्च कर सकते हो, ठीक है। तो बिल्ड इसके साथ यहाँ पे ही कंप्लीट हो जाता है। अगर आपको और भी अलग अलग बजट का पीस बिल्ड देखना है तो चैनल को एक बार चेकआउट करना, काफी अच्छे बजट का पीस बिल्ड देखने को मिल जाएगा। मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक कीप स्माइलिंग एंड ऑलवेज बी हैप्पी।